गाइस वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं सिखाऊंगा डॉग। चलो पहले थोड़ी बातें कर लेते हैं। 1 मिनट। तो फ्रेंड्स, ये जो चमक रहा है आपको यहाँ पे, ये है मेरा लैपटॉप। मैंने गत्ते का बनाया है। ये देखिए, है ना कमाल का। पीछे देखो, वीवो लिख रहा है, उल्टा दिख रहा है कैमरे में। मैं गत्तों का एक्सपर्ट हूँ। एक्सपर्ट कुछ भी बना लेता हूँ। एक और चीज़ दिखाता हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, ये जो है ईयरफोन, ये है शिवा की वॉच। खुद बनाई है शिवा ये वॉच। ये देखो, पिक्चर बना रखी है, अंदर कुछ नहीं है। मैंने बस सामान रखने के लिए बना रखा है, और मधुमक्खी तो है नहीं। तो फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आप बनाना। इस वाले ब्लॉक को हम ऐसे कर देंगे। फिर फ्रेंड्स, इस वाले को हम ऐसे मोड़ देंगे। वन मिनट फ्रेंड्स, कुछ गड़बड़ हो गई। अब फ्रेंड्स, वहीं से शुरू करते हैं। ग्रीन वाले को हम ऐसे घुमा देंगे, ये ऐसे दिखेगा। फिर इस वाले को हम ऐसे कर देंगे, ऐसे। फिर ये ऐसे हो जाएगा। आप ऐसे देखोगे तो ये कुछ अलग दिखेगा, ऐसे देखोगे तो ये डॉग का मुंह दिखेगा। फिर इस वाइट वाले को ऐसे कर देंगे, ये कुछ ऐसा हो जाएगा। ओके, फिर इस वाइट वाले को ऐसे नहीं, ऐसे नहीं, इस वाले वाइट को, इस वाले वाइट को देखो, 1 2 3 4 5 वाले ब्लॉक को ऐसे, इस वाले ग्रीन वाले ब्लॉक को ऐसे। फिर इस ग्रीन वाले को हम कर देंगे ऐसे। चलो हॉर्स भी इससे ही बनाना सिखा दूंगा। हॉर्स बहुत आसान है, चलो पहले हॉर्स ही सिखाता हूँ। फिर वाइट वाले को ऐसे, इस वाले को, इस वाले वाइट को, फिर ऐसे, फिर इस वाले ग्रीन को ऐसे, फिर इस वाले ग्रीन को ऐसे। ये तो बन गया हॉर्स। देखने में तो नहीं लग रहा होगा, पर हॉर्स मुझे पता है हॉर्स क्यों है। फिर डॉग, चलो अब डॉग सिखाता हूँ। इस वाइट वाले को, चलो इसको पहले ऐसे सीधा मोड़ो, ये पहले की तरह से ऐसे रखना है। ओके, फिर इस वाइट वाले को ऐसे, फिर इस वाइट वाले को अभी दिखाता हूँ गाइस और फ्रेंड्स। इस वाइट वाले को ऐसे, फिर इस वाले ग्रीन को ऐसे। ये बन गया हमारा डॉग। अभी मैं दिखाता हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, डॉग। इस चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को दबाना और
कमेंट्स में ज़रूर लिखना अच्छी लगी वीडियो क्या नहीं। चलो, आपको अच्छा लगा तो लाइक सब्सक्राइब बेल आइकन को ज़रूर दबाना। और मेरा लैपटॉप वॉच ईयरफोन को देख कर तो आप ज़रूर करोगे, पर मैं इनकी वीडियो तो डाल नहीं पाया क्योंकि मेरे पास टाइम नहीं था। ओके बाय, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।